हाय फ्रेंड्स, मैं आप लोग के सामने गुलाम अली का एक गजल प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। हम तेरे शहर में आए हैं मुसाफिर की तरह। हम तेरे शहर में आए मुसाफिर की तरह। हम तेरे शहर में आए मुसाफिर की तरह। सिर्फ एक बार मुलाकात का मौका दे दे। हम तेरे शहर में आए मुसाफिर की तरह। हम तेरे शहर में आए मुसाफिर की तरह। मेरी मंजिल है कहाँ, मेरा ठिकाना है कहाँ। मेरी मंजिल है कहाँ, मेरा ठिकाना है कहाँ। सुबह तक तुमसे बिछड़ कर मुझे जाना है कहाँ। सोचने का मौका दे दे। हम तेरे शहर में आए मुसाफिर की तरह। हम तेरे शहर में आए मुसाफिर की तरह। अपनी आँखों में छुपा रखे हैं जुगनू मैंने। अपनी आँखों में छुपा रखे हैं जुगनू मैंने। अपनी पलकों पे सजा रखे हैं आंसू मैंने। मेरी बरसात का मौका दे दे। हम तेरे शहर में आए हैं मुसाफिर की तरह। हम तेरे शहर में आए मुसाफिर की तरह। आज की रात मेरा दर्द मोहब्बत सुन ले। आज की रात मेरा दर्द मोहब्बत सुन ले। कद पाते हुए होठों की शिकायत सुन ले। आज इजहार खैलात का मौका दे दे। हम तेरे शहर में आए मुसाफिर की तरह। हम तेरे शहर में आए मुसाफिर की तरह।
एक इरार किया ही क्यों था, भूल नहीं था तो क्यों एक इरार क्या ही क्यों था, बेवफा तूने मुझे प्यार ही क्यों ही क्या था, सिर्फ दो चार सवालात का मौका दे दे, हम तेरी शहर में आए मुसाफिर की तरह, हम तेरे शहर में आए मुसाफिर की तरह, सिर्फ एक बार मुलाकात का मौका दे दे, हम तेरे शहर में आए मुसाफिर की तरह, हम तेरे शहर में आए मुसाफिर की तरह।